हेलो दोस्तों, मैं हूं सोम और आप देख रहे हैं मेरे साथ सोम लैब। और आज है डे 18, 30 डेज ऑफ माई टाइपिंग चैलेंज, जिसमें हमने चैलेंज लिया है 80 वर्ड पर मिनट तक पहुंचने का। और आज मैं बता दूं कि आज हम चैलेंज लेने वाले हैं 70 वर्ड पर मिनट को क्रॉस करने का पूरा ट्राई करने वाला हूं, और साथ ही साथ बताने वाला हूं कि क्या हो। मुझे नहीं पता आज अचीव होगा कि नहीं, बट फुल फोकस के साथ ट्राई करते हैं। चलिए शुरू करते हैं टाइपिंग टेस्ट और देखते हैं कि आज का रिजल्ट क्या आता है। तो दोस्तों देखिए, रिजल्ट आ गया हमारा 70 वर्ड पर मिनट तक हमने क्रॉस कर लिया। बट मैं आपको 3 टेस्ट देने वाला हूं जो मैंने अभी तक लिए हैं, और उसमें हम 80 वर्ड पर मिनट तक भी पहुंचे हैं। तो ये अमेजिंग था आज का चैलेंज, और वो भी हमने कंप्लीट कर लिया है। तो आप कमेंट्स में मुझे बताइए आपकी टाइपिंग स्पीड कहां तक पहुंची है, 60, 70 या 80? कमेंट्स में जरूर बताइएगा मुझे। और मिलता हूं आपको एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो में डे 19।